डायसन V7 एनिमल कॉर्ड फ्री वैक्यूम। डायसन भी एक प्रतिष्ठित वैक्यूम क्लीनर निर्माता है। इस वैक्यूम क्लीनर की सबसे बड़ी उपलब्धि ये है कि ये कॉर्ड फ्री है। यदि आपके पास कई मंजिलें हैं तो ये आपके लिए है। इसमें एक डायरेक्ट ड्राइव क्लीनर हेड है जो बेहतर सफाई के लिए, जैसे कारपेट के लिए, किसी भी सतह पर गहराई तक ड्राइव करता है। पूरक संलग्नक एक संयोजक उपकरण, एक क्रेविस टूल, एक मिनी मोटराइज्ड टूल, एक मिनी सॉफ्ट डस्टिंग ब्रश और एक दीवार माउंट है। इसका मतलब ये है कि ये लगभग 4 अलग अलग हेड अटैचमेंट प्रदान करता है। इसकी फिल्टर विशेषताएं बहुत है क्योंकि वे 0.3 माइक्रोन तक के कणों को भी फिल्टर करते हैं। ये कम से कम 30 मिनट की निर्बाध सक्शन का वादा करता है। ये वैक्यूम क्लीनर अद्भुत है, एक तार रहित वैक्यूम क्लीनर और मल्टी हेड वैक्यूम क्लीनर की श्रेणी के लिए भी योग्य है। ये 4 अनुलग्नकों के साथ आता है। इस उत्पाद की कीमत जानने के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन में देखें।